dos, tres, y... Bueno, sí. Welcome back to my channel, Desi Nomadic Notes. It's Aisha, and in today's video, we are going to a place where there is no Wi-Fi network and far, far away from the hustle and bustle of the city life, that is Shimlipal in Orissa, to capture beautiful waterfall, forest, flora and fauna, aur ye sari khubsurti ko, hariyali ko apke dil tak pahunchane ke liye. So, video aap end tak zarur dekhna, and if you like the video, don't forget to subscribe, like, share and please do comments. तो अभी हम लोग ब्रेकफास्ट करने रुके हैं आज़ाद हिंद ढाबा में. अभी हम लोग कुछ डोसा वोसा या फिर चाय वाय कुछ खाएंगे, फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे इस जर्नी को. The road condition from Kolkata to Shimlipal is smooth with beautiful scenery around, and for us it took around 6 hours from Kolkata to Shimlipal. Shimlipal is a national park and a tiger reserve in the Mayurbhanj district in Orissa, which covers around 2,750 square kilometer. And we are going by road from Kolkata, which is around 356 kilometer. The nearest airport is Bhubaneswar and railway station is in Balasore, which is situated at a distance of 76 kilometers. अभी हम लोग फाइनली पहुंच गए हैं शिमलीपाल रिसॉर्ट के अंदर. अभी हम लोग रिसॉर्ट के अंदर ही है. बहुत ही अच्छा अरेंजमेंट है पूरा, यू नो, एक गांव जैसा फीलिंग आएगा, क्योंकि यहां का जो कॉटेज है मड से बना हुआ है. इवन जो सारे डेकोरेशन है बहुत ही यूनिक वे में किया गया है, जो काफ़ी सुंदर लग रहा है मुझे. और अगर आप शिमलीपाल यहाँ पर आते हो तो वो सारे डिटेल्स, कॉटेज मतलब सारे कैसे आप बुकिंग कर सकते हो, कितना क्या पर डे कॉस्ट है, खाने का क्या कॉस्ट है, सब कुछ मैं मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में. आप चेक कर लेना अगर आप यहाँ आते हो. और सर्विस कैसा है, खाना कैसा है, वो तो मैं बाद में बता सकती हूँ, क्योंकि अभी जस्ट मैं चेक इन की हूँ. तो चलिए क्विकली मैं एक आपको रूम टूर दिखा देती हूँ कि यहाँ का रूम कैसा है. सिटिंग अरेंजमेंट भी है आर्म चेयर जैसा, यहाँ पर एक खटिया दिया हुआ है. यहाँ आप छाँव में बैठ के थोड़ा ठंडी ठंडी हवा ले सकते हो. बहुत कुछ है वहाँ पर भी है कुछ. ये देखिए बहुत ही सुंदर है. बस थोड़ा सा अगर गर्मी कम हो जाता ना तो और भी अच्छा लगता. सो ये एक रूम है और ये एक रूम है. हम लोग को दो कॉटेज मिला है. अनफॉर्चुनेटली एक में एसी है और एक में एसी नहीं मिला, क्योंकि रूम ऑलरेडी बुक्ड है. कल हम लोग को मिल जाएगी तो कल हम लोग शिफ्ट कर लेंगे. सो चलिए मैं आप लोगों को एक छोटा सा क्विक सा रूम टूर दिखा देती हूँ. Monsoon are here and so the humidity and sticky skin time. The pollution, heat and humidity damages the skin, making it look dull and dehydrated. But moisturization in the monsoon season can be difficult, as the usual moisturization tend to make the skin even more oily and sticky. So presenting Mama Earth's Vitamin C Oil Free Moisturizer and T3 Oil Free Moisturizer. Crafted with goodness of vitamin C and turmeric, Vitamin C Oil Free Moisturizer will help to reduce pigmentation, fine lines and bring back your skin's natural glow in the most effective manner.
toner and tea tree oil free moisturizer will give you a radiant skin, reduces the pigmentation, and it is also silicone and paraben free and which are suitable for all skin types. And you need not to worry about using this product on a daily basis because they are free of toxin, parabens and harmful chemicals. As we all know that Mama Earth is all about goodness inside. And Mama Earth ne bahut hi acha initiative liya hai, that is whenever you are going to order, they will directly link your order to a tree that they plant. And by 2025, it is the aim of Mama Earth that they are going to plant 1 million trees. And Mama Earth is plastic positive, they recycle more plastic than they use. And all the products of Mama Earth are available on Amazon, Nykaa, Mama Earth official website as well as on Mama Earth app. And even you can use my code, that is Aisha2022, to get an extra 20% off. So now let us continue with our video. Hey everyone, so आने के बाद हम लोग ने lunch कर लिए हैं और lunch करने के बाद थोड़ा सा हम लोग rest ले लिए और अभी हो गया है शाम यहाँ and बहुत ही सुंदर सा शाम है यहाँ पर. सामने एक छोटा सा पहाड़ दिख रहा है मुझे यहाँ से और सामने पूरा जंगल है और बहुत अच्छा लग रहा है. ये जो resort है बहुत ही सुंदर है, यहाँ पर बहुत कुछ एक्टिविटीज़ है एंड बहुत ही बड़ा एरिया लेके ये रिसोर्ट बनाया गया है. इवन बहुत ही सारे पेड़ पौधे भी हैं, जैसे यहाँ देखिए पपाया ट्री है, सब बहुत सारे छोटे छोटे पेड़ है, मैंगो ट्री है. सो इट्स रियली नाइस. सो ये है डाइनिंग एरिया. सीता कुंड किस तरफ पड़ेगा? सीता कुंड पीछे ही आप एक फॉल्स देख रहे हो, वो है सीता कुंडू फॉल्स. अभी हम लोग वहीं पर ही आए हैं. हम लोग जिस रिसोर्ट में उठे हैं वहाँ से 1 या 2 किलोमीटर के डिस्टेंस में ही हैं. तो अभी पानी तो थोड़ा कम है क्योंकि अभी समर का टाइम है, पर ड्यूरिंग रेनी सीजन यहाँ बहुत ज़्यादा पानी रहता है. आप यहाँ आके नहा भी सकते हो. सो बहुत ही अच्छा है और सामने मुझे एक हनुमान जी का मंदिर भी दिख रहा है. बहुत ही सुंदर सा जगह है, पर अभी अंधेरा हो रहा है, शायद वीडियो क्लियर नहीं आ रहा होगा, पर यहाँ आके बहुत अच्छा लग रहा है. सो अभी हम लोग घूम के आ गए हैं. शाम को थोड़ा आसपास घूमे, एक छोटा सा वाटरफॉल्स देख के आए जैसे कि आप लोग ऑलरेडी देख चुके हो. सो अभी हम लोग रिसोर्ट की में वापस आ गए हैं. सो अभी थोड़ा चाय और नाश्ता करेंगे और कल सुबह हम लोग निकलेंगे फॉर जंगल सफारी. वो उसके लिए मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ, मुझे जंगल सफारी बहुत पसंद है. तो उसके लिए मुझे हम लोगों को 6 बजे जाके टिकट लेना पड़ेगा और गाइड हम लोग ऑलरेडी बुक कर लिए हैं. हम लोग अपनी गाड़ी से ही जाएंगे, पर आपको एक गाइड आपके साथ लेके जाना पड़ेगा जस्ट टू गाइड यू, क्योंकि वहाँ का रास्ता हम लोग को तो पता नहीं है. तो वो गाइड लेके सुबह 6 बजे से 9 बजे तक वो लोग टिकट देते हैं, उसके बाद और टिकट नहीं देते हैं. फिर आप टिकट लेने के बाद आप अपने हिसाब से जा सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है. सो 6 बजे जितना जल्दी हो सके उतना अच्छा है, नहीं तो बहुत लंबी लाइन लग जाती है. सो आज का वीडियो मैं यहीं पर ही एंड करती हूँ एंड आई होप दैट यू हैव एंजॉयड द ब्लॉग. एंड इन माई नेक्स्ट ब्लॉग यू आर गोइंग टू एक्सपीरियंस फुल जंगल सफारी, ब्यूटिफुल वाटरफॉल्स ऑफ शिमलीपाल, द ट्राइबल विलेज एंड द लोकल डेलिकेसी ऑफ ओरिसा. And in case if you like my video, then don't forget to subscribe, like, share, and please do comments. So we will meet very soon in our next vlog. Till then, please take care of yourself and bye.